Yes. How many do you have? So we have 29 artists and 4 eminent artists. Quindi cosa che sappi che ti ho scritto che sono in anche di vinci non sto già a capo che sono mai ti ho notato in giacca che non è sbisi che ho Everybody needs second chance. Yeah. So ek tray bana then now the thing ki ek tray bana recycle jisse second chance in the form of art. Sahara batul kaisa na newspaper pura wax na ta uske then energy train train ki nikal madam jis kuch log sab kuch kam please kar sakte there is own family struggle. There are like all miniature paintings are basically dictating about his father's struggle. Yes. And these are not pictures. You did. Yes, sir. He's a Thakkar. Yes, sir. He's you. He and his wife is both are practicing Indian Kavi. From Atika Bakshi. Her work is based on this monk and the ritual practices that is happening in Ladakh itself. Coffee and canvas. The title of this work is Resurgence, Revival of Ceramics in the History of Modernism in Ladakh. These are all terracotta. Organized by our team members in collaboration with Department of Tourism UT Ladakh. My name is Jigmel, founder of Kastam. And I, on behalf of my team, feel great honor and privilege with your complete presence in this exhibition. The way we expand out, in spite and despite the whole lockdown, I am grateful for all the artists who has believed in us, all three of us, me, Ms. Arpita Bakshi, Ms. Dijanangmo, and our guest of honor, Mr. Sanjay Hospital, Executive Counselor, Art and Culture, Deputy Secretary, SM, and encouraging all of us at Kastam, a tale to tell, organized by our team members in collaboration with Department of Tourism UT Ladakh. My name is Jigmel, founder of Kastam,
And I, on behalf of my team, feels great honor and privilege with your complete presence in this exhibition. The way we expand out, in spite and despite the whole lockdown, I am grateful for all the artists who has believed in us, all three of us, me, Ms. Arpita Bakshi, Ms. Dijan Angmo. So we intend to continue this exhibition, promotion of art and artists on annual basis. Therefore, sir, it is requested that if you will kindly give us some space in the festival, coming festival organized by the UT Ladakh. We will be very grateful for all of you. So without wasting much of our time, I would like to request our chief guest, Honorable Deputy Chairman, Mr. Sri Wangchukle, to say a few words about him. So I really appreciate on behalf of all the our member of council. और साथ भी यहाँ पे मेरे साथ है ऑनरेबल एग्जीक्यूटिव काउंसलर आर्ट्स एंड कल्चर, एग्जीक्यूटिव काउंसलर रूरल, एंड हमारा टूरिज्म का एडी जुमिर साहब है, और सीनियर हमारा आर्टिस्ट काउंसल ने का मुस्तफा, एंड ऑल दी आर्टिस्ट हु हैज पार्टिसिपेट हियर. देन आई फील सॉरी फॉर टू स्पीक इन दुल्दाकी. ये कल्चर हमेशा जब कल्चर है मेरे ना तेना हो गया पहले मंग चा कल्चर को सिम्बोली का मंग चा को दक्षा सम शिक्षा एक आर्टिस्ट सुन पूरा कल्चर में रिलेटेड रहा पहले तेकर ने जो को छापे तेना मनोर की तकन चौकान में खोरा कोई क्या तकन में तो छे मैंने तकन में ये स्टार्टर्स को तेना जुक्षे अगर जुक्षे तोंस की इना मंच समय ना आला समझे आर्टिस्ट यो कल्चर वो इना अटैच दुपा टू इना ड्राइव ना मूव तो उसे तो कल्चर ना क्यों पहले ची चमा हनमा जुक्षे इना तक्षाई जुक्षे अतां कल्चर वो जुक्षे दुपा तक्षाई ना जुक्षे वो जरकान जी मंच चार क्यों दुपा पहले इने ते करना ये त्यो समरक की आर्टिस्ट उन जोर में ता मीट हमें ना तक्षा सब शिक्षण ता पॉपुलेशन योर ना मेले इरिस्पेक्टिव ऑफ एनी रिलिजन कि ना ता इन वैल्यू में क्या होगा कल्चर वैल्यू के लिए ते कल्चर वैल्यू वो कजुक शेप क्यों गए कल्चर ऐसे जो गोलाक से गोंचे शी तेरे माँ माँ को जाना ता ते इसका पंग शेष में रहा ये जो तक्षा आर्टिस्ट उन्हें ते कना कजुक शेप होंडी पिक्चर्स में दर्शन तो बहुत कमाया ले स्पेंड ऑन जनरेशन इनो ना इंग्लिश ना स्पेंड ऑन जनरेशन में ना मतलब लद्दाख से ना जनरेशन ना हिंदी ना जनरेशन तन्ना चोक्षी यूंचे जने जनरेशन तो हमारे तो तो को अच्छे पे गए माँ डिग्रेड सोचे जुटो चाची तो पके ये सिर्फ ये कोई लैंग्वेज तो पके का यूज़ तो मधुर शिद्द पे गए तेरा ये जगह में ऊपर गरा यूल्लू ने लेप्स आम तेरा यूज़ पुंगी अतः मन सोमे तो सिंपल कल्चर ना बेल से चाहे कोई किंडो ये हल्का बख्तों जिंदो या स्केर्डुक जिंदो ये जना रेल जिंदो ते रेल डिसना मतलब मांचा इंग्लिश ना मांचा तो पूरे के पूरे 100% इंग्लिश ना करो तो मतलब लारा से ना डी नम सपाती हो मतलब लारा से ना डी मिली मतलब बुद्धि ने डी मिली ते सप्पा नती कल्चर वो रिवाज चीजें का स्कूल ना सब मतलब स्कूल ने ना लाइव नो चाहे इनर्स वो एसोसिएशन जो दुआ ले कल्चर ने रिलेटेड तम से एसोसिएशन होते तम में ना कल्चर यू एफ यू ना ब्रेनस्टॉर्मिंग चट्टू मामा को चला जर दुआ ले मार कंपनी ने उनका नाम जिक लेप्चेस इन द कंगो समा लिप रूप से सम जिक स्टैंड होना रहियो तो याले चाहे नया सो कि का गवर्नमेंट ना रोड़ने पे आयो तो या पंचायत यो तो या एनजीओस मामा को क्या या यू लेना गवा मेंबर क्या सबसे मामा को समय ने उनका त्यो इना जेंट मैंने त्यो मतलब रिवाइव चोचेस को थोंग रूप पहले मगता मरा ना व्यू भी नम सप्पा खंपे ना मगता स्कूल जी गिनना पेरेंट्स जी गिनना का जरूर संगला ए जर तमा त्यो मा थपो बा जिंग नि जरूर संगला व्हाट डू जेन त्यो मा स्किट पेरेंट नुना स्किट पोस्ट नु नम तमा त्यो पेरेंट नुने नम को अचिंग नि जर से का का इंक्लूडिंग अस इंक्लूडिंग मी आल्सो या त्यो तमा योम मी उते तमा गाता कल्चर रो रिवाइव चेचेस ला तुसुक्षि थोमिरु गले ते पिया गाता सुमे मुना इन्ना दक्षर दिरिंग ने बगा दिन तमना लो ये ना का सुख शेची चुन लोर दुने ना चुन लोर ची टारगेट सुख शी जो से नें तमना
दसैं गता सोमा जनरेशन तो मते निंचेस लंबा टंटे कोचर पा तैयार तो पहले हन जे क्या तैयार बन में क्या ब्रिजम को चित का पहले मता यू 11 ते लंगो चोस्ता ना अंग्रेज पे लंगो चोस्ता ना अंग्रेज को ला पूरे नाराज थियो चन दे थियो मार कोचर का प्रमोट चित का पहले दसे तना योचा जने जनरेशन उन ना को ए चुचे से को तुम दुख मार तंचेस को गता से ए वेलियो गल ता दस्ते से ते तेना चला सब कुछ मा खंचन तो पहले तिनिंगे तोना यंग लंचिक आर्टिस्ट समा तुचे से जुन्याले तिना न्यमपो गता ई जाय मता दसा आर्टिस्ट सुने थ्रू ती को समा गता डिबिक चो से इनो इन गता युल युल ना कंपा कंपेना गजुक से लेपचिन ना पेंडा ये मंचा एजुकेशन ने रिलेटेड दसा के को यो देले इना व्हाट विल यू स्कूल लोन दमें चूसे बेमान स्कूल लोन दस पिना टू ला सब सी न्यान ना कोरा गज छेची एपी गज छेची न्यान एत पिना मेले लदम ना रिलेटेड ची समगाता चूचे से चुंडुस बेमान टेक्स्ट बुक ने ना गाता लदक से कॉन्टेक्चुअल चलक ची यो ना चाहे छुई तो ना चलो इन्वॉल्वमेंट तो ना इंडो चाहे गाता वाइल्ड लाइफ इंडो या गाता खासा सुन लो दुंदांग इंडो याले कल्चर ने रिलेटेड ची यो ना गाता ई बुक्स ने ना तो जो न्यान ना घड़ी चुचा त्यो मिचा चेस पे स्कूल इनम को तिसु समारे को चेनि यतेले इन नंगे नम जि मोका तुम नंग इजो युचेस मोका तुम जि तो नंगे त नाउ प्रमोट टू चेस कोशिश इन नेले समे के त नंगा ता इन कल्टस का तो मता सोसाइटी के ला चेस न स्कूल लुन स्कूल टू ने दिमाना स्कूल ने टू ने इना ते तंग चुचेस पोका चंद बेले अता मंगचा कोजी कमेने समय दामर बडूला जॉब जगे जो तब चीज को कोई मिचे गलु शेयर गेले चचे से त्यो जा मांग चले पगाता सोसाइटी ओर गेले चचे से तुसामु सर्चेस को खचम तो फेल यु नो डेल से युजु छि समय गायो फाइका मेरा बडूला बहुत तंग से गेले तनी यु मोर्चेस ला नाय का पचेस पा सीस ऑफ ड्रीम मस्को चले तनी ई स्का को मत नगारा नगारा को तो याले ड्रीम मा सोले चांस हो कि इजुक्शन प्रोग्राम जी ने लगता ना कुछ चीज़ ला यूनिवर्सिटी चीज़ ला तो सम्मा तुझे चीज़ जुड़े। So next I would like to request our guest of honor, honorable executive councillor Adan Kancha, Mr. Samin Chospele, can you please come and sit? सब कुछ जुड़े मैं हिंदी में कहूँगा क्योंकि मैं और कुछ लोग हिंदी समझते हैं इसलिए सबसे पहले मैं धन्यवाद कहना चाहूँगा दिचेन ले अपिता जी और जिम्मेद ले को इनका ये जो आर्ट इंस्टॉलेशन आर्ट एग्जीबिशन है ये एक दिन नहीं दो दिन नहीं ये मुझे लगता है 5-6 महीने का इनका मेहनत है क्योंकि इतने आर्टिस्ट इसमें जुड़े हुए हैं जितने भी इंस्टॉलेशंस अभी आए हैं बाहर से उनको स्पेशल पैक करके लाया गया है तो इसलिए मैं ये मानता हूँ फ्रॉम द आर्ट एंड कल्चर उनको जितना भी हम अकोमोडेट कर पाए स्पेस दे पाए हम दे रहे हैं और आगे आने वाले टाइम पे देंगे तो सबसे पहले मैं धन्यवाद कहना चाहूँगा इनको और इन द प्रेजेंस आज के चीफ गेस्ट ऑनरेबल डिप्टी चेयरमैन काम चुगले ऑनरेबल एग्जीक्यूटिव काउंसलर काटाशी ले तेने अदर काउंसलर ऑल्सो तेने यंग हमारे ईडी साहब का जीपित ले एंड का मुस्तफ़ा एंड मीडिया पर्सन एंड मेनली द आर्टिस्ट हु आर द मेन हु आर द पिलर्स ऑफ जो इस एग्जीबिशंस को पॉसिबल बना पाए हैं मैं अपनी तरफ से कुछ व्यूज रखना चाहता हूँ कि आर्ट इंस्टॉलेशंस हमारे एग्जीबिशंस कितने इम्पोर्टेंट हैं आप भी जहाँ भी फॉरेन में जाएंगे और भी जगह जाएंगे आर्टिस्ट को अगर स्पेस नहीं देंगे आर्टिस्ट को हम प्रमोट नहीं करेंगे तो हमें एक नया थॉट एक नया थॉट प्रोसेस एक नया व्यू चैनलाइज नहीं हो पाएगा वो सोसाइटी के सामने नहीं तो रख पाएगा जैसे आपने एक इंस्टॉलेशन देखा था एक हॉर्स पे एक फिर एक चेस बोर्ड पे थके हुए एक अलग व्यू है तो जैसे कहा कि कुछ
आर्टिस्ट अपनी तरफ से आर्ट बनाते हैं, वो हमें कैसे लेना है उसको हमें, जब ये ऐसे आर्ट इंस्टॉलेशन होते रहेंगे ईयर बाई ईयर, तो वो हमारे व्यूज भी तभी प्रोग्रेस हो पाएंगे, हम सोसाइटीज में भी एक नया व्यू आ पाएगा। तो मैं मानता हूँ कि ऐसे इंस्टॉलेशन, ऐसे एग्जीबिशन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं अपनी तरफ से आर्ट एंड कल्चर की तरफ से मैं देचिनले अर्पिता जी और जिगमेले को हम ये अभी आश्वासन देते हैं कि नेक्स्ट ईयर में हम इसको कैलेंडर में रखेंगे और जितना भी हो पाएगा आपका फंडिंग, अदर आर्टिस्ट के फंडिंग्स भी हम इसको बड़े लेवल पे करेंगे। तो हमारी तरफ से आपको ये आश्वासन है और ये प्रॉमिस है कि नेक्स्ट ईयर हम पूरा आपको जितना भी स्पेस चाहिए और भी बड़ा बनाएंगे, फिर और आर्टिस्ट जितने आप आते हैं उनको भी बुलाएंगे। दूसरा चीज़ मैं ये बताना चाहूँगा कि का जिगमेल ने भी इसमें बहुत कंट्रीब्यूशन है टूरिज्म डिपार्टमेंट का, कहा जिगमेल ने जितना मुझे लगता है इसमें अकोमोडेट किया है इस आर्ट एग्जीबिशन को होने में, मुझे लगता है उनका एक वन ऑफ द मेन पिलर है, क्योंकि इसमें पहले बहुत कुछ हमने स्टोर भी बना के रखा हुआ था, उसको खत्म करके फिर ये पर्दे चेंज करके फिर इंस्टॉलेशन लगाने के लिए विद डिस्टेंपर ऐसा कुछ मेहनत किया है, तो उनको भी मैं थैंक यू कहना चाहूँगा इतना अकोमोडेट किया इधर टूरिज्म डिपार्टमेंट में। तो हमारी तरफ से ऐसे आर्ट एग्जीबिशंस हम ये बताना चाहते हैं कि हम आर्ट एंड कल्चर की तरफ से अभी हम नया आर्ट एंड कल्चर सेंटर बना रहे हैं, जिसमें हमने मेनली आर्टिस्ट को देखते हुए एग्जीबिशन सेंटर्स हमने बहुत रखे हैं। वो आप अभी डीपीआर बन रहा है, वो नेक्स्ट ईयर शुरू होगा वो काम, जो अब जहाँ अभी आर्ट एंड कल्चर का ऑफिस है उधर हम विद एस्टिमेटेड कॉस्ट ऑफ अराउंड 30 से ऊपर करोड़ के हम एक आर्ट एंड कल्चर सेंटर बनाने जा रहे हैं। उसमें हमने आर्टिस्ट का मेन ध्यान रखा है, उनको क्या चाहिए, एग्जीबिशन सेंटर्स चाहिए, फिर अदर जितने भी फैसिलिटीज हो सकते हैं वो सब रखे हैं। तो मैं ये इसलिए कह रहा हूँ कि हम आपके बारे में एक स्पेस रखने का सोच है कि एक सोसाइटी में एक नया थॉट हो, एक नया थॉट प्रोसेस हो, हम कैसे सोचते हैं और बाकी आर्टिस्ट कैसे सोच रहे हैं उनको एक स्पेस दें। तो मेरा ये मानना है कि आगे आने वाले टाइम में ये सिचुएशन अच्छा ही होने वाला है और हमारी तरफ से आपको फुल सपोर्ट रहेगा। आर्टिस्ट का ये भी रहता है कि थोड़ा अलग से भी काम करना चाहते हैं क्योंकि गवर्नमेंट प्रोसीजर में बहुत मुश्किलात आते हैं, उसके लिए भी मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि हम कुछ आर्टिस्ट के लिए देख कर हम एक बजट एलोकेशन करेंगे जहाँ पे आपका फ्लेक्सिबिलिटी होगा कि कहाँ पे करें कैसे करें। और तीसरी चीज़ मैं ये बताना चाहूँगा, जितना ये ले में इम्पॉर्टेंट है हमें लगता है उतना दूर दराज इलाकों में, नुब्रा में, चंगतंग में, इनमें भी इम्पॉर्टेंट है। तो आगे आगे जैसे ये स्केल अप होता रहेगा हम इसको करेंगे। और एक चीज़ मैडम जी जिगमेल ये भी कहा था, हम वर्कशॉप रखेंगे, वर्कशॉप इस बार मटेरियलाइज नहीं हो पाया बट नेक्स्ट टाइम हम लोग वर्कशॉप के लिए फंडिंग करके पूरा 7 या 8 दिन का वर्कशॉप भी रखेंगे। ये कहना इस स्टेज पे इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि बहुत आर्टिस्ट जुड़े हैं। मैं अपनी तरफ से सबको थैंक यू कहना चाहता हूँ कि आपने इतना मेहनत करके आर्ट इंस्टॉलेशंस लगाए और हमारी तरफ से फुल सपोर्ट है इन टर्म्स ऑफ आपको बजटरी सपोर्ट और अदर स्पेस जितना भी दे सकते हैं। ज़्यादा ना कहते हुए मैं सबसे पहले जितने भी ऑर्गेनाइजर्स हैं अर्पिता जी, जिगमेले एंड देचिनले, उनको थैंक यू कहना चाहूँगा। कहा जिगमेले स्पेशली आप डिप्टी चेयरमैन जिन्होंने इतने बिजी शेड्यूल में उनका टाइम निकाल के इधर आए और मेरे सारे आर्टिस्ट जो एक लद्दाख को एक नया आइडिया दे रहे हैं, एक नया क्रिएटिव स्पेस लोगों को दे रहे हैं जितने भी आर्टिस्ट हैं। तो मेरी तरफ से थैंक यू सो मच एंड स्पेशली एट लास्ट बट नॉट लीस्ट टू द जनरल पब्लिक। मुझे ये उम्मीद है ये 5 दिन में 3-4 दिनों में और लोग आके थोड़ा इंस्पायर होंगे और हो सके तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स एंड नेबर्स को भी बता लीजिएगा इतना मेहनत के साथ जो एक मेच्योर हुआ है उसको हम एक नई दिशा में पूरा एक अवेयरनेस दें। थैंक यू सो मच एवरीवन। तुझे without the constant encouragement by assistant director Mr. Jigmeel Nangal. So sir, we would like to have you on mic and say few words, please sir. Julia Samala, deputy chairman council, executive councillor Kachos Pelle, executive councillor Kachin Mujerazile, and councillor Nyoma, councillor Tumaka, and baki general public samaj, Julia Samala. इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि आर्ट एग्जीबिशन लद्दाख में हो रहा है, ये पहले होता नहीं था, जो होना चाहिए बार बार, ये हमें इंक्रेज करने की बहुत ज़रूरत है कि हर बार यहाँ पे एक आर्ट एग्जीबिशन हो। आर्ट एंड कल्चर लद्दाख का एक
एटर्नल पार्ट है जो बार बार यहाँ पे होना चाहिए, और इसके लिए मैं जिगत परमो जी को धन्यवाद करना चाहता हूँ कि उन्होंने इतना एफर्ट लेके ये सब किया, उसमें पूरा उन्होंने मोर देन 100% दिया। उसके अलावा एक और चीज़ यहाँ पे मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ इनसे, जैसे हर चीज़ों पे यहाँ पे नॉट फॉर सेल लिखा है, कुछ फॉर सेल आइटम भी बहुत जरूरी है। ज्यादा टाइम नहीं लेते, मैं ये भी बोलना चाहता हूँ कि नेक्स्ट टाइम इस टाइप के आर्ट एंड कल्चर में हम काज हुस्पेल ने जैसे बताया कि हम बार बार ये एग्जीबिशन करते रहेंगे इसी टाइप से, और हमारा ये शिशु रोमो गैलरी इसीलिए बना है आर्ट एंड कल्चर के लिए, और हम बाकी आर्टिस्ट को भी बोलते हैं जिनको भी कुछ एग्जीबिशन करना है तो हमें कॉन्टेक्ट करें, हम ये करते रहेंगे। थैंक यू सो मच। आई अर्पिता बख्शी, द क्यूरेटर ऑफ कास्टम, on behalf of my team is obliged and glad that our honorable chief guest deputy chairman Mr. Sering Wangchuk, principal degree college, principal from different schools, eminent artist and president hotel association, and the media person Gulistan reached Ladakh, JK 24/7 news and DD news. And our special thanks to Assistant Director Mr. Jigmeet Namgyal for your support in our every step towards success of this exhibition, and our sponsor Dr. Wangchuk, Chairman, and Mr. Ringchin Wangchuk, Director, Sindh Public School, Leh. I'm also thankful to each and every artist for your participation and support for making this exhibition a grand success. We look forward for more participation and engagement with Castam in the near future. Thank you, everyone. Chairman Dr. Wangchuk, Sindh Public School.